इस बंदर को लगा कि वो तो पेड़ों का राजा है और पेड़ों पर मुझे दुनिया की कोई भी ताकत हरा नहीं सकती। लेकिन वो उसकी सबसे बड़ी भूल थी। मानो पेड़ों पर उछलता कूदता वो तेंदुए को चिढ़ा रहा था, जैसे जंगल उसी का हो। नीचे तेंदुए की आंखों में भूख की आग थी। तेंदुआ थोड़ी देर के लिए रुका, उसने आसपास देखा और बस इंतजार करने लगा। उधर बंदर भी थक चुका था। बंदर मौका देखकर भागने की कोशिश करता है, लेकिन तेंदुआ भी उसका पीछा करना नहीं छोड़ता। बंदर दौड़कर एक घनी टहनियों वाले पेड़ पर चढ़ जाता है और वहीं से उसकी उल्टी गिनती शुरू हो गई। जैसे ही उसने छलांग लगाई, तेंदुआ भी उछला और हवा में ही उसे दबोच लिया और बंदर की ऊपर की टिकट कट गई।